वेलकम स्टूडेंट्स टू द लास्ट लेक्चर ऑफ आवर चैप्टर केमिकल काइनेटिक्स दैट इज द 8th वन. इन द प्रीवियस लेक्चर वी हैव डिस्कस्ड अबाउट इफेक्ट ऑफ कैटलिस्ट ऑन द रेट ऑफ रिएक्शन. सो वी वर लेफ्ट विद ओनली वन टॉपिक दैट इज कोलिजन थ्योरी ऑफ रिएक्शन रेट्स. सो टुडे we are going to discuss collision theory of reaction rates. Although Arrhenius equation, that is which we discussed during the effect of temperature on the rate of reaction, that is Arrhenius equation we have studied, this equation explain most of the things, but a better, or you can say a more appropriate explanation regarding rate of reaction is given by your collision theory of reaction rate, which was developed by Troch and William Lewis. According to this theory, the first one is for a reaction to occur, there must be some physical contact. Physical contact between reacting molecules. In other words, we can say that is reacting molecules must collide. There should be some collisions. There must be some collisions between the reacting molecules for a reaction to occur. But if we go by this, that the collisions are going to bring about the reaction, then let me tell you one thing. If you have two gaseous reactants, say A and B, they are gaseous reactions, enclosed in a container. अगर हम ये माने कि एक कंटेनर में हमारे दो रिएक्टेंट हैं, दोनों गैसियस रिएक्टेंट्स हैं, वी हैव एनक्लोज देम इन ए कंटेनर फॉर ए रिएक्शन टू अकर. तो यहाँ पे आपने ए और बी डाल रखे हैं. अगर मैं ये सपोज करूँ कि आपका आउट ऑफ ऑल द मॉलिक्यूल्स ऑफ ए एंड बी ओनली वन ऑफ द मॉलिक्यूल इज मूविंग, इट इज मूविंग, ऑल अदर आर स्टेशनरी. And then if by applying the laws of statistics we calculate number of binary collisions taking place between the molecules, only one molecule is moving, keep it in mind, then the collisions taking place per unit time, per unit volume, in such a case ZAB, that is the collision frequency, it comes out to be 10 raised to power 25 to 10 raised to power 28. This is the number of collisions taking place per unit time, per unit volume. And if all these collisions resulted into the product, agar ye sare ke sare collisions A or B ke beech mein product banate, then your reaction would have been over within fractions of second. To aapki reaction ko kuch second, fraction ka kuch second, kuch hissa lagta chota sa, jiske andar ye sare ke sare reactant product mein badal jate. But what we observe actually, we observe that rate of reactions are much slower than this. Rate of reactions jo hain wo isse bahut kam hai. It means there is something which is stopping all these collisions from being converted into product. So the second point in this collision theory is, it was proposed that it is not all the collisions
विच ब्रिंग अबाउट द रिएक्शंस. हर कोलिजन प्रोडक्ट नहीं बनाता, ओनली ए सर्टेन कोलिजन्स विच हैव ए मिनिमम अमाउंट ऑफ एनर्जी कैन ब्रिंग अबाउट द रिएक्शन. और उस रिस्ट्रिक्शन का नाम रखा गया एनर्जी बैरियर. रिस्ट्रिक्शन का क्या नाम रखा गया? एनर्जी बैरियर. कहने का मतलब यह है जो हमारे रिएक्टेंट मॉलिक्यूल कोलाइड कर रहे हैं टू गिव यू प्रोडक्ट. एंड एज आई टोल्ड यू दैट द नंबर ऑफ कोलिजन्स आर 10^25 to 10^28 कोलिजन्स पर यूनिट टाइम पर सेकेंड. आउट ऑफ दीज कोलिजन्स ओनली दोज कोलिजन्स विच हैव ए सर्टेन मिनिमम अमाउंट ऑफ एनर्जी विद देम दे कैन रिजल्ट इन टू द प्रोडक्ट. ऑल अदर कोलिजन्स विल नॉट बी गोइंग टू गिव यू द प्रोडक्ट. इन दैट केस द मॉलिक्यूल्स विल बी सिंपली कोलाइडिंग विद इच अदर एंड दे विल गेट डिफ्लेक्टेड इन द डिफरेंट डायरेक्शंस. ऑफकोर्स द कोलिजन्स आर परफेक्टली इलास्टिक. यह ध्यान रखना है कि दो कोलिजन्स टकराए, अगर इवन इफ दे हैव नॉट रिजल्टेड इन टू द प्रोडक्ट फॉर्मेशन, देन आफ्टर कोलिजन दे विल डिपार्ट एंड द टोटल एनर्जी बिफोर कोलिजन एंड आफ्टर कोलिजन विल रिमेन सेम. द कोलिजन्स आर परफेक्टली इलास्टिक इन दिस केस. सो जो वो मिनिमम अमाउंट ऑफ एनर्जी चाहिए फॉर कोलाइडिंग मॉलिक्यूल्स, कोलाइडिंग रिएक्टेंट मॉलिक्यूल्स, उसको हम बोलते हैं थ्रेशोल्ड एनर्जी. आई हैव ऑलरेडी डिफाइंड दिस एनर्जी इन माई प्रीवियस लेक्चर, बट आई एम रिपीटिंग इट. थ्रेशोल्ड एनर्जी क्या है? मिनिमम अमाउंट ऑफ एनर्जी रिक्वायर्ड बाय कोलाइडिंग मॉलिक्यूल्स टू गिव प्रोडक्ट. इसको हम कहते हैं थ्रेशोल्ड एनर्जी और इसको हम ईटी से लिखते हैं. थ्रेशोल्ड एनर्जी इज रिटन बाय ईटी. नाउ जब तक आपके कोलिजन्स के पास इतनी एनर्जी नहीं होगी, दे आर नॉट गोइंग टू गिव यू प्रोडक्ट. वो आपको किसी भी तरह का कोई प्रोडक्ट नहीं देंगे. अगर हम इसके हिसाब से देखें, देन योर रेट कॉन्स्टेंट शुड बी गिवन बाय, इट शुड बी इक्वल टू जेड ए बी, दैट इज द कोलिजन फ्रीक्वेंसी, मल्टीप्लाइड बाई ए फैक्टर विच गिव यू द फ्रैक्शन ऑफ मॉलिक्यूल्स विच कैन ब्रिंग अबाउट द इफेक्टिव कोलिजन. जो कोलिजन्स आपके थ्रेशोल्ड एनर्जी को पोजेस करते हैं और जो प्रोडक्ट बनाते हैं, दोज कोलिजन्स आर कॉल्ड इफेक्टिव कोलिजन. सो इट इज द नंबर ऑफ फ्रैक्शन और इट इज द फ्रैक्शन ऑफ टोटल नंबर ऑफ इफेक्टिव कोलिजन्स. And this total number of effective collisions, F, it is given by Boltzmann distribution, that is E raised to power minus E by T, where E is the amount of energy which must be possessed by the reacting molecules in order to attain the equilibrium. Previous lecture में मैंने बताया था यहाँ पर आपकी आएगी activation energy. क्यों? क्योंकि रिएक्टिंग मॉलिक्यूल्स की अपनी खुद एक एवरेज एनर्जी होगी, तो वो कुछ एनर्जी को एब्जॉर्ब करेंगे. तो ये आपके वो फ्रैक्शन ऑफ मॉलिक्यूल्स हैं जिनके पास थ्रेशोल्ड एनर्जी हो. तो इन दोनों को अगर हम कंबाइन कर दें तो K इज इक्वल टू जेड ए बी इन टू ई की पावर माइनस ई बाई टी, वेयर ई बाई आर टी ये वो फैक्टर है जो आपको फ्रैक्शन ऑफ मॉलिक्यूल्स को बताएगा जिनकी एनर्जी थ्रेशोल्ड एनर्जी के बराबर है. ये वो एनर्जी है जो चाहिए हमें किसी रिएक्टेंट को प्रोडक्ट में बदलने के लिए. अगर हम इस फैक्टर को लिखें फिर, तो हमारा के बराबर हो जाएगा जेड ए बी इंटू ई की पावर माइनस ई बाई आर टी. ये फैक्टर एलिमेंट्री रिएक्शंस तक, सिंपल एटम्स या मॉलिक्यूल्स के केस में जब रिएक्टेंट हो, इट गिव्स अ वेरी गुड रिजल्ट. लेकिन जब आपका मॉलिक्यूल, इफ इट इज ए कॉम्प्लेक्स मॉलिक्यूल, देन इट डेविएट्स, द रिजल्ट्स डेविएट टू अ ग्रेटर एक्सटेंट. बहुत ज्यादा डेविएट करते हैं रिजल्ट रेट कॉन्स्टेंट के लिए.
और ये देखा गया है कि उन केस के अंदर नंबर ऑफ कोलिजन्स ब्रिंगिंग अबाउट द रिएक्शन दे फर्दर डिक्रीजेज. सो अनदर फैक्टर वाज प्रपोज्ड जिसको हम कहते हैं आपका ओरिएंटेशन बैरियर. ओरिएंटेशन बैरियर का मतलब है कि हमारे मॉलिक्यूल्स के पास इवन इफ दे पोजेस एनर्जी इक्वल टू थ्रेशोल्ड एनर्जी विल नॉट गिव यू प्रोडक्ट अनटिल एंड अनलेस दे कोलाइड इन ए प्रॉपर वे. जब तक एक प्रॉपर वे में वो स्ट्राइक नहीं करेंगे एक दूसरे के साथ तब तक वो आपको प्रोडक्ट नहीं दे सकते. जैसे अगर हम ये रिएक्शन कंसीडर करें 2NO2 टू गिव यू N2O4. मान लीजिए ये रिएक्शन हो रही है आपके ये नाइट्रोजन मॉलिक्यूल है NO2 का एंड दीज आर द टू ऑक्सीजन मॉलिक्यूल्स. दिस इज योर फर्स्ट NO2 मॉलिक्यूल. ये आपका दूसरा NO2 मॉलिक्यूल है. नाउ इफ दे हैव टू रिएक्ट दे मस्ट कोलाइड विद ईच अदर. ये एक दूसरे को अप्रोच करेंगे एंड देयर विल बी ए कोलिजन. नाउ देयर आर टू पॉसिबिलिटीज ऑफ कोलिजन्स. इफ योर कोलिजन इज एंड प्रॉपरली ओरिएंटेड कोलिजन इट विल गिव यू प्रोडक्ट एंड प्रॉपरली ओरिएंटेड कोलिजन इज दिस वन. ये आपकी ऑक्सीजन. दिस इज ए कोलिजन विद प्रॉपर ओरिएंटेशन. दिस इज ए प्रॉपर ओरिएंटेशन. सो दिस विल गिव यू द प्रोडक्ट. ये आपका प्रोडक्ट देगा अगर ये कोलिजन देखें. लेकिन अगर यही कोलिजन आपका कुछ इस तरह से होता ये आपका एक NO2 मॉलिक्यूल और कोलिजन हुआ ये यहां पे आपका कोलिजन हुआ सो दिस इज एन इम्प्रॉपर ओरिएंटेशन. ये आपका इम्प्रॉपर ओरिएंटेशन का कोलिजन है. इम्प्रॉपर तो इसमें तो बनेंगे प्रोडक्ट और इसके अंदर देयर विल बी नो प्रोडक्ट. इसमें आपका कोई प्रोडक्ट नहीं बनेगा. सो द सेकेंड फैक्टर वाज दिस वन के इफ द मॉलिक्यूल्स आर प्रॉपरली ओरिएंटेड दिस collide with a proper orientation they will going to give you the product. If they do not collide with the proper orientation they will not give you the product. Now if we multiply the earlier calculated rate constant with the probability of such a collision, probability factor for happening of such a proper orientation p, agar main ye maan lu probability of a proper orientation is p, small p, then your k will now be given by k will be equal to p into zab into e की power minus e upon rt. इन दोनों को combine करके हम इसको लिख देते हैं a into e की power minus e upon RT. So basically this is the equation which will give you the rate constant.
पी इज द प्रोबेबिलिटी फैक्टर, ठीक है, या प्रोबेबिलिटी ऑफ ए पर्टिकुलर ओरिएंटेशन विद विच द कोलिजन इज टेकिंग प्लेस. जेड ए बी इज द कोलिजन फ्रीक्वेंसी, दैट इज द कोलिजन पर यूनिट टाइम पर यूनिट वॉल्यूम. ई इज द एनर्जी रिक्वायर्ड फॉर ए रिएक्शन टू अकर. सो इन दिस वे ये दोनों कंडीशन अगर फुलफिल होंगी देन द रिएक्टेंट्स विल गिव यू द प्रोडक्ट, अदरवाइज दे विल नॉट गिव यू ए प्रोडक्ट. सो दिस इज अबाउट द कोलिजन थ्योरी. दिस इज क्वाइट सक्सेसफुल इन एक्सप्लेनिंग मोस्ट ऑफ द थिंग्स एंड नो अदर थ्योरी इज इन अवर सिलेबस, सो वी आर नॉट गोइंग फर्दर फॉर दिस. सो दिस इज अबाउट द चैप्टर केमिकल काइनेटिक्स. सो नाउ आई एम टेकिंग अप वन और टू न्यूमेरिकल्स. सो फर्स्ट ऑफ ऑल बिकॉज आई आस्क यू टू प्रैक्टिसाइज न्यूमेरिकल्स ऑन अरहीनियस इक्वेशन, सो आई एम टेकिंग एन एग्जाम्पल और टू ऑफ दैट. द फर्स्ट न्यूमेरिकल इज क्वेश्चन वन इज द रेट कॉन्स्टेंट ऑफ ए रिएक्शन क्वाड्रपल क्वाड्रपल व्हेन टेम्परेचर इज इंक्रीज्ड फ्रॉम 293 केल्विन टू 313 केल्विन. 313 केल्विन. कैलकुलेट ईए, दैट इज एक्टिवेशन एनर्जी, दैट इज एक्टिवेशन एनर्जी ऑफ द रिएक्शन. ये हमारा एक न्यूमेरिकल है. कैसे सॉल्व करेंगे इस इक्वेशन को, सॉल्यूशन क्या है इसका? आपका टेम्परेचर T1 गिवन है 293 केल्विन, टेम्परेचर T2 गिवन है 313 केल्विन. ये कह रहे हैं रेट ऑफ रिएक्शन जो है दैट हैज क्वाड्रपल फोर टाइम, मतलब K1 अगर आपका रेट ऑफ रेट कांस्टेंट हो एट टेम्परेचर 293 केल्विन देन योर K2 इज 4 इंटू के वन. सो वी आर गिवन K1, K2 एंड टू टेम्परेचर्स. सो अप्लाइंग अरहीनियस इक्वेशन log K2 by K1 that is equal to EA upon 2.303 R into T2 minus T1 divided by T1 by T2. हम ये equation apply करेंगे, substitute कर दीजिए values, जो गिवन वैल्यूज है उनको हमने इसमें सब्स्टिट्यूट करना है. सो लॉग K2 है हमारा 4K1 एंड K1 इज K1, EA हमने निकालनी है 2.303, ये हम क्योंकि जूल्स में निकालेंगे तो ये F की वैल्यू आएगी 8.314 R की वैल्यू. T2 इज 313 माइनस 293 डिवाइडेड बाई 313 इंटू 293. तो ये आ गया हमारा लॉग 4 इज इक्वल टू ई ए डिवाइडेड बाई 2.303 इंटू 8314. ऊपर आपका डिफरेंस आ गया 10
मल्टीप्लाइड 313 इंटू 293। अब लॉग 4 को आप वैल्यू देख सकते हैं या इसको 2 की पावर 2 लिख के कर सकते हैं, 06020 आएगी इसकी वैल्यू लॉग 4 की। और ईए हमने निकालना है 2.303, 8.314, यहाँ पे आपका 20 आएगा, 313 में से 293 घटाएंगे तो 20 आएगा, मल्टीप्लाइड बाई 20 डिवाइडेड बाई 313 इंटू 293, तो हमारी ईए बराबर हो जाएगी 0.6020 इंटू 2.303 इंटू 8.314 इंटू 313 इंटू 293 डिवाइडेड बाई 20। इसको कैलकुलेट कर देते हैं, 0.6020 मल्टीप्लाइड बाई 2.303 मल्टीप्लाइड बाई 8.314 मल्टीप्लाइड बाई 313 मल्टीप्लाइड बाई 293 डिवाइडेड बाई 20। सो इट विल बी, ई में चला गया, दोबारा से कैलकुलेट कर लेते हैं, ये एरर आ गया, 6020 डिवाइडेड बाई 20 मल्टीप्लाइड बाई 2.303 मल्टीप्लाइड बाई 8.314 मल्टीप्लाइड बाई 313 मल्टीप्लाइड बाई 293। इट कम्स आउट टू बी 52854.55 जूल्स, या इनको कह सकते हैं 528.54 किलो जूल्स। ये हमारी एक्टिवेशन एनर्जी आ गई फॉर दिस रिएक्शन। तो ये पहला न्यूमेरिकल था, एक और न्यूमेरिकल देख लेते हैं, इसी से मिलता जुलता ही होगा क्योंकि अरिहेनियस इक्वेशन पे है। द क्वेश्चन इज द रेट कांस्टेंट ऑफ ए रिएक्शन इंक्रीजेस बाय 5% इफ टेम्परेचर ऑफ रिएक्शन इज रेज्ड फ्रॉम 27 डिग्री सेंटीग्रेड टू 28 डिग्री सेंटीग्रेड ड्यूरिंग सेम टेम्परेचर राइज इक्विलिब्रियम कांस्टेंट इंक्रीजेस बाय 2%। कैलकुलेट एक्टिवेशन एनर्जी फॉर फॉरवर्ड एज वेल एज बैकवर्ड रिएक्शन। आल्सो कैलकुलेट एंथैल्पी ऑफ रिएक्शन।
सो दिस इज द क्वेश्चन. अब इसको सॉल्व कैसे करेंगे, सॉल्यूशन ऑफ दिस न्यूमेरिकल इज गिवन. क्या है हमें गिवन है, टी वन 27 डिग्री सेंटीग्रेड और यू कैन से 300 केल्विन, टी टू इज यू आर 28 डिग्री सेंटीग्रेड और 301 केल्विन. ये के वन है और जो के टू है दैट इज गिवन टू बी के वन प्लस के वन इंटू 5/100, 5% से इंक्रीज किया हुआ है तो 1.05 के आ जाएगा. ये कैलकुलेट करेंगे तो दिस इज योर के टू. हमारा इक्विलिब्रियम कांस्टेंट के जो फर्स्ट है इक्विलिब्रियम कांस्टेंट और दूसरा जो के डैश है इक्विलिब्रियम कांस्टेंट दैट इज के के प्लस के इंटू 2/100 दैट इज 1.02 के. ये हमारा इक्विलिब्रियम कांस्टेंट है और ऊपर वाला रेट कांस्टेंट है आपका. तो हमें ये सब कुछ दिया हुआ है, निकालना क्या है हमने, हमने निकालना है ई ए फॉरवर्ड और बैकवर्ड दोनों का और डेल्टा एच, ये दो चीज़ें हमने निकालनी है. तो जो फर्स्ट वाला डाटा है उस पर आप लगाइए अरिनियस इक्वेशन. इस डाटा पे आप अरिनियस इक्वेशन लगाइए, लॉग के वन के टू बाई के वन इज इक्वल टू ई ए डिवाइडेड बाई 2.303 आर इंटू टी टू माइनस टी वन डिवाइडेड बाई टी वन टी टू. तो ये हमारा आ जाएगा लॉग के टू इज 1.05 के वन डिवाइडेड बाई के वन. ई ए हमने निकालनी है 2.303 इंटू 8.314. टी टू इज टी टू माइनस टी वन 301 माइनस 300 डिवाइडेड बाई 301 इंटू 300. इसको घटाएंगे तो ये ऊपर वन आ जाएगा तो हमारे पास आ जाएगा लॉग 1.05 मल्टीप्लाइड बाई 2.303 मल्टीप्लाइड बाई 8.314 मल्टीप्लाइड बाई 301 मल्टीप्लाइड बाई 300. वन नीचे आएगा उसका कोई औचित्य नहीं है लिखने का, इट विल बी इक्वल टू ई ए. जब इसको सॉल्व करेंगे तो ये हमारी ई ए आ जाएगी. तो इसको अगर हम कैलकुलेट करें तो लॉग 1.05 की वैल्यू है 0.0212 मल्टीप्लाइड बाई 2.303, आगे सारी इक्वेशन वही है, मल्टीप्लाइड बाई 2.303 मल्टीप्लाइड बाई 8.314 मल्टीप्लाइड बाई 301 मल्टीप्लाइड बाई 300. जब इसको कैलकुलेट करेंगे आप सारे को तो इसकी वैल्यू आपकी ये आ गई 36636.02 जूल्स, या हम कह सकते हैं 366.36 किलो जूल्स. अब हम दूसरे डाटा से डेल्टा एच निकालेंगे बाय अप्लाइंग वेंट ऑफ इक्वेशन लॉग के डैश अपॉन के. वेंट ऑफ इक्वेशन लगाएंगे डेल्टा एच अपॉन 2.303 आर
इंटू टी टू माइनस टी वन डिवाइडेड बाई टी वन टी टू, ये वेंट ऑफ इक्वेशन है। प्रीवियस ईयर में इलेवंथ में इक्विलिब्रियम के चैप्टर में बताया होगा इसके बारे में थोड़ा सा। तो हम वैल्यू पुट कर देते हैं, तो लॉग 1.02 के अपॉन के डेल्टा एच निकालना है, 2.303 आर, 8.314, ये वैल्यू एज सच यहाँ पे पुट कर दो, 1/301 × 300, क्योंकि टेम्परेचर सेम था। तो हमारा डेल्टा एच बराबर आ जाएगा लॉग 1.02 × 2.303 × 8.314 × 301 × 300, ये हमारे डेल्टा जी की वैल्यू आ जाएगी जूल्स के अंदर। अगर हम इसको कैलकुलेट करें (8.314 × 304) × 300, ये हमारी आ जाएगी 4869.58 या 148.69 किलो जूल्स, ये डेल्टा एच आ गई। अब हमारे पास एक एक्टिवेशन एनर्जी ये है, दूसरी एक्टिवेशन एनर्जी निकालनी है, तो ये वैल्यू है डेल्टा एच की, वैल्यू पॉजिटिव आ रही है इसमें, ठीक है। तो हमें बताया था आपको ग्राफ प्लॉट करें तो ये आपकी थ्रेशोल्ड एनर्जी और ये यहाँ, अगर ऐसा ग्राफ हो तो एक्सोथर्मिक रिएक्शन का, नहीं तो एंडोथर्मिक के लिए ग्राफ यहाँ, ये आपकी डेल्टा एच है, ये आपकी गिवन है, कितनी है ये वाली है, ये आपको गिवन है 366.36 किलो जूल्स। बैकवर्ड रिएक्शन में ये रिएक्टेंट हो जाएंगे, ये प्रोडक्ट है, ये रिएक्टेंट थे आपके, ये प्रोडक्ट थे, अब वापस चलेंगे प्रोडक्ट से रिएक्टेंट, तो दूसरे रिएक्शन की एक्टिवेशन एनर्जी क्या होगी ये, इसका मतलब ये हमें गिवन है कितनी 148.69, तो हमारी बैकवर्ड रिएक्शन की ई ए कितनी हो जाएगी बैकवर्ड की, इट विल बी इक्वल टू 366.36 माइनस 1/148.69, इसको घटा दीजिए आप, तो 16 में से 9 सब्ट्रैक्ट करेंगे 7, 12 में से 6 गए 6, 5 15 में से 8 गए 7 और 5 में से 4 गया 1 और 3 में से 1 गया 2, ये हमारी बैकवर्ड रिएक्शन की एक्टिवेशन एंथैल्पी ऑफ एक्टिवेशन आ जाएगी। तो हमारे पास तीनों आंसर आ गए, एक एक्टिवेशन एंथैल्पी ये है, एक एक्टिवेशन एंथैल्पी ये है और डेल्टा एच फॉर द रिएक्शन इज दैट वन। सो आई थिंक आई हैव डन टू न्यूमेरिकल्स फॉर यू, ट्राई न्यूमेरिकल्स लाइक दिस, जितने न्यूमेरिकल ट्राई करोगे उतना ही बढ़िया रहेगा। सो थैंक यू वेरी मच। Hello everyone, if you found the content helpful, so kindly share this video with your friends. Also, don't forget to like, share and subscribe. Thank you. Happy learning.